मैंने तुम्हारी शादी में आते आते बहुत देर कर दी। नहीं अमोली, बल्कि तुमने बहुत जल्दी में शादी कर ली। इतनी जल्दी में कि शादी से पहले लड़के के बारे में कुछ भी जानने समझने का मौका ही नहीं दिया अपने आप को। तुम्हारी शादी ने मुझे तुमसे दूर नहीं किया, बल्कि बहुत करीब लाकर रख दिया। अब तुम चाहे जितनी कोशिश करो, तुम मुझसे बचकर जा नहीं सकती। याद, मैंने तुमसे कहा था कि दुनिया की कोई भी ताकत, कोई भी रस्म और रिवाज मुझे तुमसे अलग नहीं कर सकता। और देखो, मैंने वो कर दिखाया। चलो जरा दोनों, तुमसे बात करनी है। आओ। क्यों रे? माँ, ये शादी तूने कैसे कर ली? बिना मुझे बताए, बिना मुझे बुलाए कैसे कर ली ये शादी? इतनी क्या जल्दी पड़ी थी तुझे दुल्हन लाने की, जो अपनी माँ को ही भूल गया? देख मेरी तरफ, बता मुझे। माँ, मुझे मालिक ने कहा शादी करने के लिए, मैंने कर ली। राधे बिल्कुल सही कह रहा है। ये शादी किन हालातों में हुई है तुम्हें क्या बताऊं? मतलब? तुम तो जानती हो इन गांव वालों को, घिसे बेटे रस्मों रिवाजों में उलझे रहते हैं। अमोली की शादी के वक्त भी कुछ ऐसा ही हुआ। दहेज को लेकर शादी खतरे में थी इसमें। मुझसे रहा नहीं। जब हम इस घर की बेटी की शादी की खुशियां मना रहे थे, तो मैं किसी और की बेटी की शादी टूटते हुए कैसे देख सकता? माना कि ये कोई नहीं है हमारी, लेकिन इसकी भी कोई इज्जत है, कुछ सपने हैं, इसके माँ बाप के कुछ सपने हैं। और एक इंसान होने के नाते हमें उसकी कदर तो करनी चाहिए ना। बस मैंने इसलिए राधे से इससे शादी करने के लिए कहा। लेकिन अब कोई प्रॉब्लम नहीं, अब सब कुछ ठीक हो गया। मुझे यकीन है ये शादी राधे की जिंदगी में ढेर सारी खुशियां लेकर आएगी। सच कहूं राधे, मैं तुझे इस गलती के लिए कभी माफ नहीं करती। ये तो तू अमोली को ब्याह कर लाया है, इसलिए जा, तुझे माफ किया। अब क्या यहीं खड़ा रहेगा कि आके हमसे आशीर्वाद भी लेगा? बस बस, जीते रहो, खूब खुश रहो। तुम दोनों की जोड़ी हमेशा सलामत रहे, किसी का भी साया तुम पर कभी ना पड़े। ये क्या आशीर्वाद दे रही हो तुम? मेरा साया तो हमेशा इन दोनों पर बना रहेगा। आखिर दोनों मेरे अपने ही तो हैं। ये बात आप पर लागू नहीं होती। मैं बुरे साये की बात कर रही हूँ। आपका साया तो प्यार का साया है। हाँ, सही कहा तुमने। मेरा साया तो प्यार का साया है। अरे राधे, तुम क्या सिर्फ उमरा से आशीर्वाद लोगे, मुझसे नहीं लोगे? तुम मेरे हो, बस मेरे ही मेरे हो। खुश रहो, सदा सौभाग्यवती भव। इस हवेली में आने वाली हर दुल्हन अपने पति को परमेश्वर मानती है। तुम भी अपने पति की हर बात मान, वो जो करने के लिए कहे
जैसा करने के लिए करो करो। अपने पति को खुश रखने में ही एक पत्नी का सुख समाया होता है। और हाँ, इस हवेली में तुम्हें हर वो सुख, हर वो रुतबा मिले जिसके तुम हकदार हो।